Hello everyone, hope you all are good. Today we will study jumbo jet. Jumbo jet word used for an African elephant. This poem is based on an elephant which lost his way. He went to Africa. At present he is in England. So this poem is written by Spike Milligan. Who is Spike Milligan? He was an Indian author. Let's read. An Anglo-Irish comedian. He was comedian, writer, musician, poet, playwright, and was born in Ahmednagar. My God, he was comedian, writer, musician, poet, and playwright. ये सारे काम करते थे वो. And he was born in Ahmednagar, India, 1918. Milligan wrote nonsense rhymes. मतलब he wrote a nonsense rhymes. Jumbo jet is one of them. Some of which enjoyed worldwide popularity, but people enjoyed a lot Spike sir poem. In a BBC poll in August 1999, Spike Milligan was voted the funniest person of the last 1000 years. That means he got like a award. कि he was a funniest person. So Spike Milligan's poem based on imagination, funny things. Jumbo Jet is one of them. Let's start reading. I saw a little elephant standing in my garden. That means poet says कि I saw a little garden standing in my garden. Means मेरे garden में एक छोटा सा हाथी था जिसे मैंने देखा. मैंने कहा I said you don't belong in here. तुम तो यहाँ से belong ही नहीं करते. He said I beg you pardon. इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, मुझे क्षमा कर दीजिए. I said मैंने कहा this is England. What are you doing here? ये तो England है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? He said oh then I must be lost and then oh dear वो कहते हैं. He said means elephant said that this thing कि I must be lost, मतलब मैं खो गया हूँ. And then oh dear elephant said that this thing कि I lost my way and I don't know how I came in England. I should be back in Africa on Sarangati's plane. That means Africa jumbo jet belongs to Africa in Sarangati's plane. So he's saying he wanted to go back in Africa. Pray, where is the nearest station where I can catch a train? That means he is asking where is a मतलब यहाँ पर पास में सबसे पास का स्टेशन कौन सा है मैं ट्रेन पकड़ूँगा. That means elephant try to go to through the train. वो ट्रेन पकड़ना चाहता. तो he caught the bus. उसने बस ली टू फिंचले एंड देन टू मिंचिंग लेन. पहले फिंचले तक के लिए और देन मिंचले लेन तक के लिए. ये दो प्लेसेस हैं फिंचले और मिंचिंग Minching in England. And over the embankment where he got lost again. लो जी embankment के ऊपर पहुँच कर अब वो दोबारा से रास्ता भूल गए. What is the meaning of embankment? Raised bank along the north side the river Thames in London. वैसे भी embankment मैं आपको बताती हूँ, जो नदी का किनारा होता है ना जहाँ पर बहुत सारे पेड़ लगे हुए होते हैं उस प्लेस को हम embankment कहते हैं. Now the police they put him in a cell. अब क्या किया elephant को किसने पकड़ लिया? पुलिस ने पकड़ लिया और सेल में डाल दिया. But क्या हुआ? ये तो बहुत छोटा था. What क्या छोटा था? सेल तो बहुत छोटा था और बेचारा elephant बड़ा था तो कैसे रख सकते थे. So they tried him to lamp post. अब उन्होंने क्या किया? अब वो सेल में तो आया नहीं तो पुलिस मैन ने क्या किया? What has he done? कि उसको लैम्प पोस्ट क्या होता है? अपने खंबे देखे होंगे गली में, खंबे लगे होते हैं ना जिन पे स्ट्रीट लाइट लगी होती है, वो उसने लैम्प पोस्ट के साथ उसको क्या कर दिया? टाइड मीन्स बांध दिया. ही स्लेप्ट अगेंस्ट द वॉल. अब वो क्या हुआ? वॉल के अगेंस्ट सो गया. बट एज द पुलिसमैन ले स्लीपिंग बाय ट्विंकली लाइट ऑफ डॉन. बट लेकिन क्या हुआ? द पुलिसमैन ले स्लीपिंग बाय द ट्विंकलिंग लाइट ऑफ डॉन. मतलब सुबह को जब लाइट चमकती है ना थोड़ी सी भोर सी हो जाती है, मतलब पूरी सुबह भी नहीं होती है और पूरी रात भी नहीं होती है, तो पुलिसमैन भी क्या करता है? वो सो जाता है. द लैम्प पोस्ट एंड द वॉल फॉर देयर. जो लैम्प पोस्ट और वॉल जो थे जहाँ पर एलिफेंट था
बट द एलिफेंट वॉज गॉन. लैम्प पोस्ट भी वही है, वॉल भी वही है, लेकिन हाथी तो निकल लिया, वो वहाँ पे नहीं था. वॉज गॉन, जा चुका था. कहाँ गया, कहाँ जाना चाहता था? वेयर डिड ही वॉन्ट टू गो? वो जाना चाहता था अपने प्लेस पे, वापस अफ्रीका जाना चाहता था. सो पोएट कहता है, सो इफ़ यू सी एन एलिफेंट इन जम्बो जेट, अगर आप एलिफेंट को जंबो जेट में देखें तो दिस इज अ जंबो जेट जो इन्होंने दिखाया ना, जिसके नाम पे उसको नाम रखा है, लाइक अ प्लेन टाइप का. यू कैन बी श्योर दैट अफ्रीका इज द प्लेस ही ट्राई टू गेट. तो आप याद रखना, अगर आपको कहीं जंबो जेट दिख जाए ना, तो वो डेफिनेटली अफ्रीका, वो कोशिश कर रहा है अफ्रीका ही जाने के. तो इस शॉर्टी से समझ लेना, अगर आपको कहीं जंबो जेट दिखे तो वो अफ्रीका ही जाने की कोशिश कर रहा है. माय गॉड, फनी तो थी, टोटली इमेजिनेशन बेस्ड थी पोएम, फ़नी भी थी. देखो इसमें लेकिन ना, एक हमने बहुत सारे राइमिंग वर्ड्स देखे बच्चों. गार्डन पार्डन, हेयर डियर, प्लेन ट्रेन, लेन अगेन, स्मॉल वॉल, डॉन गॉन, जेट गेट. ओके, ऑल दीज आर द राइमिंग वर्ड्स. होप यू एंजॉय दिस पोएम. थैंक यू सो वेरी मच.